सूरज मुखी सूरज मुखी को इंग्लिश में संद फ्लावर कहते हैं संद फ्लावर मतलब सूरज मुखी गुड़ हल गुड़ हल को इंग्लिश में हिबिस्कस कहते हैं हिबिस्कस मतलब गुड़ हल प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें मोगरा मोगरा को इंगलिश में अरेबियन जैस्मिन कहते हैं मतलब मोगरा कमल कमल को इंगलिश में लोटस कहते हैं मतलब कमल गुलाब को इंगलिश में रोस कहते हैं और डूस मतलब गुलाब चम्पा चम्पा को इंगलिश में फ्रैंग पैनी कहते हैं फ्रैंग पैनी मतलब चम्पा सदा बहार, सदा बहार को इंग्लिश में पेरिविंकल कहते हैं पेरिविंकल मतलब सदा बहार चमेली, चमेली को इंग्लिश में जैस्मिन कहते हैं जैस्मिन मतलब चमेली कुमुदिनी को इंग्लिश में लिली कहते हैं लिली मतलब कुमुदिन प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें भूगन बेल भूगन बेल को इंग्लिश में वागन वीलिया कहते हैं मतलब भूगन बेल अप्राजिता, अप्राजिता को इंग्लिश में बटरफ्लाइ पी कहते हैं बटरफ्लाइ पी मतलब अप्राजिता गजानिया, गजानिया को इंग्लिश में गजानिय कहते हैं गजानिया मतलब गजानिया बबून बबून को इंग्लिश में कैमोमाईल कहते हैं कैमोमाईल मतलब बबून प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें परिजात परिजात को इंग्लिश में एरी धरीना कहते हैं एरी धरीना मतलब परिजात कनेर कनेर को इंग्लिश में ओलियांडर कहते हैं ओलियांडर मतलब कनेर रजनी गंधा रजनी गंधा को इंग्लिश में ट्यूब रोस कहते हैं ट्यूब रोस मतलब रजनी गंधा धतुरा धतुरा को इंग्लिश में स्ट्राप्टो मीनियम कहते हैं स्ट्राप्टोमीनियम मतलब धतूरा गेंदा गेंदा को इंग्लिश में मैरी गोल्ड कहते हैं मैरी गोल्ड मतलब गेंदा नील कमल नील कमल को इंग्लिश में ब्लू वाटर लिल्ली कहते हैं ब्लू वाटर लिल्ली मतलब नील कमल नलीनी, नलीनी को इंग्लिश में ट्यूलिप कहते हैं, ट्यूलिप मतलब नलीनी ऐसे ही इंट्रेसिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें